लोकसभा का अध्यक्ष हरा तिवारी जी, प्रत्याशी प्रताप सिंह जी खाजवा जी, अनिल भाई, रफीक भाई, सभी बैठे जो सम्मान्य मंच हर्षले जी, पुष्पिंदर जी, सभी ब्लॉक अध्यक्ष, चेयरमैन, सभी वार्ड का वार्ड साथी, वार्ड अध्यक्ष, सबको मैं धन्यवाद देती हूँ। जयपुर जे न देखता नहीं आए थे, कमी हो गए क्यों? अपना शेर चुनाव लड़ने जा रहे थे, तो शेर की तो देखो तो सही हो, ये चुनाव प्रताप सिंह जी का नहीं है, चुनाव संजय जयपुर की जनता का चुनाव है। अगर चुनाव प्रताप सिंह जी जीतते हैं तो सभी अपना सिर ऊंचा होता है। एक मिनट सभी बहन में आंखें बचाऊं तो अगर बड़ा चुनाव है लोकसभा का, ई के बाद में छोटा चुनाव भी आवेगा, पार्षद का चुनाव भी आवेगा। अगर इन आपा पूरा ये मारा का मणिया बखर का जाने भेड़ एक जगह कर लेना तो छोटा चुनाव लाभ मिले लो। और जयपुर की आवाज उठाए लो तो प्रताप सिंह जी उठाए लो। लोकसभा गूंजेली तो प्रताप सिंह जी गूंजा सके थे। 8 विधानसभा में तो 2 ही क्षेत्र में आ रहा था। अगर प्रताप सिंह जी जीते थे तो यहाँ देख लेना कि छक्का सही जीत गया। लोकसभा विधानसभा में आवाज न उठे तो लोकसभा में आवाज उठाई आपने जयपुर की। और जयपुर से नेशनल जाना पूरा राजस्थान को इंडिया में। अगर आप जयपुर की सीट निकालते हो तो कम से कम 15 सीट हो रहा वाली वो नेशनल जाना आसपास में। कार्यकर्ता में जोश भरो, क्यों चुनाव लड़वाला में तो कोने हार वालों के अंदर बैठ जाए थे। अगर कार्यकर्ता हाया बाद में रोड पर जाए थे तो दूसरी पार्टी ठेका रख लेता है सामने, फिर सिर नीचे कर निकलेगा। तो आवाज थोड़ा सुने, अगर 15 दिन मेहनत कर लेगा तो 5 साल सीनो तामिल चलेगा। वो 56 इंच को सीनो थे ना मोदी जी को जो डाउन हो जाए लो। पर वो होगा कि मेहनत को आप मत देखो चुनाव कौन लड़ रहे थे, कौन ने टिकट दे दियो। अरे कोई ने भी दे दियो, कांग्रेस का सिंबल पर चुनाव हो रहे थे, आज लाग जाओगे हर कार्यकर्ता चुनाव लड़ते। जब आपने जीत होगी, अगर 15 दिन रात मेहनत कर लेना तो 5 साल चैन वाला नहीं। मोदी जी जने जो आरएस है बाबा अम्बेडकर आरएस ले जो, अरे कि गरीब ने गरीबी का ही मिटा दो, गरीब नहीं मिटा दो। मोदी जी की सोच आज तो मैं आंखें बताऊं आरएस मिट जाए लो तो ऐसी तो जगह ही कौन से जो भी कोई वोट आवाज भूल चूक में मार चाहते नहीं दिया, गलती से नहीं दिया, पर मैं खोजो कि लोकसभा में तो सब भाई एक हो जाओ। हाँ, कोई माँ से गलती हुई, कोई से भी गलती हुई तो गलती की तो मैं माफी मांगा जा, पर आज लोकसभा का चुनाव तो ये हो जाओ। तो खाका नगर पालिका चुनाव आवला, निगम का चुनाव आवला, सीमो तो खाना लाभ मिले लो गए। जब जयपुर को विकास हो लो तो आप बता दो 3 महीना में कहीं काम हो गया कल काम है। तो लोकसभा का चुनाव आता है ठंडा से, फिर देख जो कहीं वोट भी करे थे मोदी से वो सब वोट भी करे छोड़ दो। अगर मैं जैसे सिखाया तो अगर आपके फोटो के नहीं सिखाया ने 10 साल तो कांग्रेस भी राज करी थी दिल्ली में। मनमोहन सिंह जी 10 साल को राज कौन करेगा, पर अशोक राज कौन करेगा आज तक। जनता ने परेशान संविधान से राज करेगा, नियम से राज करेगा, आज से राज कौन करेगा, गुंडा राज। वो गुंडा राज से तो सभी बहन ने आंखें बोझे
जो मंच में बैठे जो तो छोटा से माई बाप सामने बैठे जो थे फोटो से तो मैं माई बाप ना हाथ जोड़ मिलती है जे अगर माँ की बात है माँ की शान रहा जो और माँ की शान रही तो थकी भी शान रही सब कई हाथ जोड़ मिलती थे बोलने को मौका दिया दिखता है तो जय हिंद जय भारत राम राम।